अगर आप सेहत के दीवाने हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हम क्यों जम्हाई लेते हैं। ये सिर्फ थकान से ज्यादा है। पता चला है, जम्हाई लेना सिर्फ झपकी लेने के बारे में नहीं है। जब हम थके या बोर होते हैं तो हमारे दिमाग को थोड़ी ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है, और जम्हाई लेना हमारे शरीर की एक कुदरती चाल है ज्यादा ऑक्सीजन पाने के लिए। तो अगली बार जब आप खुद को जम्हाई लेते हुए पकड़ें तो याद रखें, यह आपका दिमाग है जो कह रहा है, अरे मुझे तरोताजा रहने के लिए थोड़ी हवा चाहिए। कौन जानता था, है ना? यह आपके दिमाग का खुद को जगाने का तरीका है। तो सेहत के शौकीनों, जम्हाई को सिर्फ नींद आने का इशारा मत समझो, इसे अपने दिमाग के सतर्क और एक्टिव रहने का तरीका समझो। कितना कूल है ना? इस मजेदार बात को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और अच्छे कारण के लिए जम्हाई लेते रहो।